ए रोहित, क्या कर रहा है बे? क्या चुरा रहा है? नहीं मैं तो सॉरी बोल रहा था। क्या? ये देख राज, ये सॉरी कैसे बोलता है? सीट पे च्युइंगम लगा के। नहीं। ओ, राज, राज, he's the same boy. ये वो कल रात वाला। ये वो जो मुझे घर दिखाने के बहाने पिक्चर हॉल ले गया और इसने मेरे सर पे खाना भी गिराया। मारो मत प्लीज, मैं सच बोल रहा, मैं सिर्फ सॉरी बोल रहा था। Fotografia твоя